हर एक के घर में ये तुलसी तो होनी चाहिए। अब ये जनवरी फरवरी में थोड़ा इस पर संकट आता है 2 महीना, फिर भी हम इसको घर के अंदर रख लेते हैं तो दिक्कत नहीं होती। एक तो तुलसी और ये पान की भी बेल उधर पश्चिम बंगाल में और असम में, नॉर्थ ईस्ट में और साउथ में भी बहुत जगह खूब लगाते हैं लोग। इधर उत्तर भारत वालों ने पान के पत्ते की जगह वो लगाना शुरू कर दिया, क्या मनी प्लांट। अब मनी प्लांट नहीं, घर में क्या लगाना, पान का पत्ता और गिलोय। और फिर क्या करना, पान का एक पत्ता लिया, अब उसमें क्या करना, 1-2 लौंग और उसके अंदर थोड़ा सौंफ भी डाल सकते हैं और कच्ची हल्दी डाल दो। ये कच्ची हल्दी बड़ा ज़बरदस्त है, कच्ची हल्दी। और इसके अंदर फिर ये तुलसी मंजरी सहित डालो, मंजरी सहित तुलसी डालो। तुलसी की जो मंजरी है ना, इसकी जो ये बीज भी ये परम औषधि है। और थोड़ा सा गुड़ डाल दो, थायराइड भी ठीक, सर्दी भी नहीं लगेगी, सर्दी जुकाम भी ठीक। और मामूली सा, मतलब जैसे कहते ना चुटकी से भी कम, ये डाल दिया हींग, ये पतंजलि हींग रखा है। और इसमें जो घी की मात्रा है ना वो ज़्यादा नहीं, घी तो खाली छुआना है, 2 बूंद घी बस, इतना 2 बूंद। और इसको और स्वादिष्ट बनाना है तो इसके अंदर देखो हमने सारे देश को उपलब्ध करा रखा है एकदम ये शुद्ध गुलकंद वाला जो पान है ना, मीठा पान जिसको बोलते हैं ना, लोग तो चूना लगाते हैं पान के नाम पर। चूना नहीं लगाना, अपने भी मत लगाना और किसी और के भी मत लगाना। अब ये जो पान है ना, आप इसको अब ऐसे मुंह में दबा लेंगे ना, ये हल्दी का, तुलसी का, लौंग का, गुलकंद का पूरा आनंद आ रहा है। ये कफ कोल्ड के लिए परम औषधि है।